दीदी आप पुल में क्यों नहीं आ रही हो? आपको डर लगता है? नहीं, मुझे कोई डर नहीं लगता है, समझे? अरे जाओ, आपको तो डर ही लगता है, मेरे को पता है। बोला ना नहीं लगता है। तो फिर आके बताओ। वैसे ये पानी बहुत गर्म है। सच में गर्म है? हाँ। ठीक है, मैं आती हूँ। पर पानी तो यहाँ ठंडा है। अरे हाँ, वो ऐसी फील नहीं होता है, अंदर आओ फिर पता चलेगा। ठीक है, आती हूँ। 1 2 3। हे देखा मेरा प्लान? अरे कितना पानी ठंडा है, कितना ठंडा है।